यहाँ पर जैसे ही आप लोग यहाँ पर व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल वगैरह करते हैं तो आपका जो आवाज़ है वो यहाँ पर सामने वाले तक जो है नहीं पहुँच पाता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज़, यहाँ पर जो है कभी कभी जो है अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क का दिक्कत रहता है या तो फिर आपके फ़ोन में इंटरनेट जो है नहीं रहता है ठीक से, तो तभी आपको जो है ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। बट यहाँ पर कभी कभी क्या होता है कि जब भी आपके फ़ोन में नेटवर्क वगैरह रहता है तो फिर भी आपको यहाँ पर ये सभी प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपको देखने को मिलती है। तब इस कंडीशन में आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से व्हाट्सएप को जो है लिख के यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में अपडेट का ऑप्शन आता है, अगर आपने बहुत दिनों से अपडेट नहीं किया है तो आप लोग यहाँ पर जो है अपडेट पे क्लिक करके अपडेट कर लीजिएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में एक सेटिंग करनी होगी, जिसके बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में कभी भी आपको जो है व्हाट्सएप पर नेटवर्क का इशू देखने को नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सभी लोगों को ऊपर की ओर आना है और उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोगों को एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए और एप्लीकेशन में क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर मैनेज एप्लीकेशन में आ जाइए। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोग आएंगे तो अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर सर्च बार में क्लिक करना है और इस तरीके से आपको यहाँ पर व्हाट्सएप लिख देना है। व्हाट्सएप लिखेंगे तो आप लोग यहाँ पर व्हाट्सएप को ओपन करिए और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको यहाँ पर नीचे की ओर रेस्ट्रिक्टेड डेटा यूसेज का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको वाईफाई एंड मोबाइल डेटा दोनों को आपको इनेबल करके ओके करना है। अगर आप लोग यहाँ पर इसको इनेबल नहीं करेंगे ना तो आपको यहाँ पर जो है नेटवर्क का इशू जो है आपको देखने को मिल सकता है। तो आप लोग यहाँ पर इसको जो है इनेबल करिए और ओके करिए। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ऐप परमिशन में जानी है और यहाँ पर आपको जितना भी परमिशन मांगता है सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर 1 बाय 1 क्लिक करके अलाउ कर देना है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर जो है सभी परमिशंस को अलाउ कर लीजिए। जैसे ही आप लोग यहाँ पर सभी परमिशंस को अलाउ करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी और अब आपको यहाँ पर व्हाट्सएप में कोई भी जो है आवाज़ से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। बेसिकली जो है ये जो प्रॉब्लम होती है वो आपके फ़ोन में अगर नेटवर्क नहीं रहता है तो इसके वजह से ही आपको ये प्रॉब्लम आती है। तो अब आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी।